आवाज़ सुन रहे हैं आप, किस तरीके से इंजन में से आवाज़ आ रही है। ये देखें, मैंने बाइक को फिटिंग कर लिया है। फिटिंग करने के बाद आप आवाज़ सुने इसकी किस तरीके से है। अब इंजन इसका बिल्कुल खामोश हो गया। ख़र्चा कितना हुआ है? 500 रुपये। 500 रुपये में आपने ख़र्चा इसका करके फिटिंग कर सकते हैं, नहीं तो इसका ख़र्चा और बढ़ जाता है अगर टाइम पे काम नहीं कर। कम खर्चे में इंजन की आवाज़ को बंद करें। अगर ये काम आपने टाइम पे नहीं करेंगे तो आपका इंजन का ज़्यादा खर्चा भी हो सकता है। तो किस तरह ये काम करना है साथ साथ आपको वीडियो में गाइड करता रहूँगा। अगर चैनल पर फर्स्ट बनाए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक नहीं तो लाइक कर दें, हमारी हौसला लाइक करें, प्यारा सा कमेंट्स भी कर दें, क्योंकि हम आपके लिए अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं। आवाज़ सुन रहे हैं आप, किस तरीके से इंजन में से आवाज़ आ रही है। ये देखें, ये कौन सी आवाज़ है आपके सामने ये फॉल्ट ट्रेस करता हूँ, आपके सामने बना के दिखाता हूँ। तो आपसे गुजारिश है आप वीडियो पूरी देखें ताकि आप अच्छे से जान सकें। और इंजन भी नहीं खोलना हमने, ठीक है ना। आप समझ रहे हो कि इंजन खोलेंगे, इंजन भी नहीं खोलेगा। आपके सामने ये बनाता हूँ। ये देखें दोस्तों, मैंने इंजन पूरा नहीं खोला, जिस तरह मैंने आपको बोला था कि इंजन इसका नहीं खोलना। देखिए प्लेट खोलनी पड़ी है साइड वाली। तो जो इसकी आवाज़ थी इंजन की सारी में से इस टाइम में चेंज की थी। जो 70 चाइना वाले हैं या ओरिजिनल CD होंडा वाले हैं, उनकी अक्सर तो यही आवाज़ होती है, लेकिन इनका ख़र्चा थोड़ा और बढ़ गया है टाइम पे काम ना कराने की वजह से। ये देखिए, जो खर्चा बढ़ा ना, ये रबड़ जो था ना इसका, ये वाला जो प्लंजर के ऊपर लगा था ये टूट गया था। मैंने आपको ये रबड़ न्यू दिखाया था, ठीक है ना। ये इसका पुराने वाला है, ये टूट चुका है, ठीक है ना। और ये पतरी जो इसके ना, ये वाला खर्चा बढ़ गया। टाइम पे काम कराते फिर ये मसला नहीं आता। ये देख रहे हैं आप, ये देख रहे हैं यहाँ से पतरी घिस गई है। और ये देखें न्यू पतरी बिल्कुल क्लीन है। अगर यहीं वही लगा देते फिर वो रबड़ टूटता, फिर ये टाइम में जल्द आवाज़ खा जाती। अब ये रूलर देखें बिल्कुल न्यू है। ये देखें कितना छोटा पड़ा है, क्योंकि ये चलते चलते ख़त्म भी हो जाते हैं। तो अगर आपकी बाइक में इस तरीके से आवाज़ थोड़ी कम आ रही हो तो सबसे पहले आपने इंजन का ऑयल देखना है। अगर इंजन का ऑयल बहुत कम हो तो फिर आपने न्यू करा के देखना। अगर आवाज़ ख़त्म हो जाए तो ठीक है, अगर ना ख़त्म हो जाए फिर आपको ये टाइमिंग चेन इसकी रिप्लेस करनी पड़ेगी। अगर जो है ना डिटेल से वीडियो देखना चाहते हैं, कौन सा टूल कहाँ पे लगता है, किस तरह खोलना है, किस तरह फिटिंग करनी है, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। उस वीडियो को ज़रूर वॉच कीजिए। सिर्फ आपका टाइम का बचाने के लिए मैं आपको सीधा एग्जांपल फॉल्ट बता रहा हूँ। जो इसकी आवाज़ थी इंजन की यही थी। अब मैं इसको अच्छे से वॉश करूँगा, वॉश करके यहीं इसके अंदर सामान डालूँगा, सामान डाल के फिर भी आपको आवाज़ चेक करा दूँगा। सारी चीज़ें मैंने फिटिंग कर ली है। ये देखें, मैं आपको चेक कराने के लिए दिखा रहा हूँ। आप ये ना समझ रहे हो कि भाई आपने दिखाया और है काम किया हो रहा है। ये न्यू सामान, न्यू पतरी, न्यू टाइमेचान, न्यू रूलर वगैरह लगे हैं। और ट्रेक्शन रबड़ भी जो है ये भी लग गया। पुराना सामान आपके सामने ये पड़ा है। तो फिटिंग करके फिर आपको आवाज़ सुनवा देता हूँ। दोस्तों मैंने बाइक को फिटिंग कर लिया है। फिटिंग करने के बाद आप आवाज़ सुने इसकी किस तरीके से है। अब इंजन इसका बिल्कुल खामोश हो गया। ख़र्चा कितना हुआ है? 500 रुपये। 500 रुपये में आपने ख़र्चा इसका करके फिटिंग कर सकते हैं, नहीं तो इसका ख़र्चा और बढ़ जाता है अगर टाइम पे काम नहीं कराते। इसकी एल पम्प भी गरारी भी टूट जाती, फिर इंजन सीज़ हो जाता, फिर इंजन का भी खर्चा आ जाता। जिस वजह से मैंने आपको कहा है टाइम पे ना काम कराने की वजह से तो आप कम खर्चे में ये आप इंजन का काम करा लें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से गाइड किया होगा। आप कम खर्चे में इंजन की आवाज़ को किस तरह खामोश कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें, चैनल पर फर्स्ट बार है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। अपनी दुआओं मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।